कभी सुना है एक स्कूल बेल जो सिर्फ रात के 12 बजे बजती है और उसके बाद हंसी की आवाज आती है। ये कहानी है लखनऊ के एक पुराने स्कूल की। 1999 में एक टीचर और 3 बच्चे एक साइंस लैब फायर में मर गए थे। तब से स्कूल बैंड है। लोग कहते हैं हर सैटरडे नाइट को स्कूल की बेल खुद बजती है। सिक्योरिटी गार्ड ने बोला था। बेल बजने के बाद उसने क्लासरूम के अंदर छोटी छोटी हंसी सुनी थी। पर सबसे डरावनी बात, नेक्स्ट मॉर्निंग उस गार्ड की लाश मिली लैब के अंदर और बेल फिर से बज रही थी।